पुरानी से पुरानी खांसी भी इस उपाय के करने से चली जाएगी। आपको चाहिए अदरक। अदरक को कद्दूकस करके इसका रस निकाल लेना है और इसमें ऐड करना है आपको 1 चम्मच शहद और आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर। इस पेस्ट को आपको अच्छे से मिक्स करके लेना है और इसको छोटे बच्चे को आपको देना है आधा चम्मच और बड़े कोई भी जैसे बड़े बुजुर्ग वो इसे 1 चम्मच ले सकते हैं। इस उपाय के करने से कितनी भी भयंकर से भयंकर खांसी हो वो भी चली जाती है।